अगर आप अपना खांसी जुकाम और गला दर्द ठीक करना चाहते हैं तो पी लीजिए ये काढ़ा। इसमें हमने डाला है तुलसी, जो कि खांसी को कम करता है, इम्यूनिटी को बढ़ाता है। अदरक, जो गले की सूजन और छाती जाम को ठीक करता है। काली मिर्च, जो गले को साफ करता है। दालचीनी, जो कि गले के खिचखिच और सूजन से राहत देता है। इन चारों औषधियों को एक गिलास पानी में अच्छी तरह से उबाल लें। जब ये पानी उबल उबल कर आधा गिलास बच जाए तो इस काढ़े को सुबह खाली पेट पी लें, जिससे खांसी जुकाम गला दर्द कुछ ही दिन में ठीक हो जाएगा।